أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفوزوا أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. السلام على المهدي الذي يملأ الأرض عدلا وكسرا كما ملئت الظلم جارا. اللهم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله. بسم الله الرحمن الرحيم. آج آپ کے ساتھ جو حدیث موضوع بحث ہے, امام رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں عقل کیا ہے؟ امام سے سوال کیا گیا, آپ نے فرمایا غصے کو گھونٹ گھونٹ کر کے پی جانا, دشمن کے ساتھ عف کا برتاؤ کرنا اور دوستوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا. حدیث کو بیان کرنے سے پہلے جب ہم دیکھتے ہیں کہ عقل کی تعریف ہر علم میں, ہر نظریے میں مختلف کی گئی ہے. عقل ہے کیا؟ اچھا, کامنلی جب ہم ایک سب پہ ایک نگاہ ڈال کے ہم دیکھتے ہیں تو ایک مفہوم عام جو نکلتا ہے, عقل آگاہی کا وہ نور ہے جو ادراک کے تمام ارکان. اچھا, یہاں پہ آپ دیکھیے بڑی خوبصورت تعریف ہے یہ عقل کی, کہ ادراک کا لفظ آیا ہے, حواس خمسہ نہیں. ہم جو بعض چیزیں درک کرتے ہیں نا, ان درک کرنے میں حواس خمسہ ایک ہے. یعنی ہر وہ چیز جو انسان کے حافظے میں ہے, انسان کے فکر میں ہے, وہ تمام ارکان جو ادراک انسانی میں ہیں. عقل کیا ہے؟ وہ نور ہے کہ ان پہ احاطہ کر کے ان کو روشنی بخشتا ہے. یعنی فکر میں عقل نور, حافظہ نور, تصورات میں عقل نور, حواس خمسہ میں عقل نور. یعنی ان تمام چیزوں پر کنٹرول کر کے ان تمام چیزوں کو نورانی کر دیتا ہے. تبھی تو انسان انسان بنتا ہے. ہم کہتے ہیں نا انسان اشرف المخلوقات ہے. کیوں ہے؟ آپ دیکھیے بہت ساری وجوہات ہیں, ان میں سے ایک روح کی وجہ سے ہے, ان میں سے ایک عقل کی وجہ سے ہے. کیوں؟ اللہ نے اس میں اپنی روح پھونکی ہے, اللہ نے اس کے اندر عقل رکھی ہے. امیر المؤمنین نہج البلاغہ کلمات قصار میں ارشاد فرماتے ہیں روح بدن کی زندگی ہے. آپ دیکھیں ہماری زندگی کس چیز سے ہے. اگر ہمارے بدن کے اندر روح نہ ہوتی ہم زندہ نہیں ہوتے. مولا بیان فرماتے ہیں روح بدن کی زندگی ہے. اب روح کی زندگی کیا چیز ہے؟ امیر المؤمنین بیان فرماتے ہیں عقل روح کی حیات ہے. اب دیکھیں کتنا حسین مولا کا یہ جملہ ہے. واقعاً حقیقت انسانی مولا بتا رہے ہیں کہ روح بدن کی زندگی ہے اور روح کی زندگی عقل ہے. تو اب انسان بنتا ہی انسان اسی وجہ سے, اور یہی چیز اللہ کی انسان سے محبت کا سبب ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا خدا نے عقل کو پیدا کیا, پھر اس سے ہم کلام ہوا, اسے حکم دیا آگے آ وہ آ گئی, اسے حکم دیا پیچھے چلی جا وہ پیچھے چلی گئی. یعنی اللہ کے ہر حکم کو بجا لاتی رہی. آپ دیکھیے اب صاحب عقل میں یہ نشانی سب سے پہلے نظر آئے گی کہ وہ ہر حکم خدا پر آگے بھی آئے گا اور پیچھے بھی ہٹے گا, یعنی روکے گا بھی اور چلے گا بھی. یہ صاحب عقل کی نشانی ہے. اب اللہ نے اس سے کلام کیا, فرمایا میری عزت و جلال کی قسم میں نے کوئی ایسی مخلوق خلق نہیں کی جو میرے نزدیک تجھ سے زیادہ محبوب ہو, تیرے ہی واسطے دیتا ہوں اور تمہاری وجہ سے میں لیتا ہوں. یعنی عقل کی وجہ سے ہی زیادہ عطا ہوتا ہے اور عقل کی ہی وجہ سے, یعنی کہیں پر عقل زیادہ استعمال نہ ہو تو توفیقات چھن جاتی ہیں. تیری وجہ سے ہی دیتا ہوں اور تیری وجہ سے ہی لیتا ہوں. میری عزت کی قسم جسے میں دوست رکھتا ہوں اس میں تجھے کامل کر دیتا ہوں. آپ دیکھیں تبھی عقل کامل انبیاء اوصیا ہیں. تو عطائے پروردگار ہے عقل. کیوں اتنی پسندیدہ ہے؟ رسول خدا ارشاد فرماتے ہیں عقل کی وجہ سے انسان کے دل میں ایک نور پیدا ہوتا ہے اور پھر انسان حق و باطل میں فرق محسوس کر سکتا ہے. کیوں پسندیدہ ہے؟
क्योंकि इसी के ज़रिए से हक और बातिल में फ़र्क होता है। अगर अक्ल ना हो ना तो इंसान हक और बातिल में फ़र्क नहीं कर सकता, और यही चीज़ है जो इंसान को दीगर मखलूक़ात से बरतर करती है। अब यहाँ पर मौला का कौल अमीरुल मोमिनीन मौलाए कायनात इरशाद फरमाते हैं, खुदाए अज़्ज़ुजल ने फ़रिश्तों में अक्ल रखी है, शहवत नहीं है। हैवानात में शहवत है, अक्ल नहीं है। इंसान में दोनों को रखा, अब अक्ल शहवत पर गालिब आ गई वो फ़रिश्तों से अफजल, और जिसकी शहवत अक्ल पर गालिब आ गई वो चौपायों से भी बदतर। देखिए किस एक जुमले में मखलूकात कायनात को मौला ने कैसे समेट दिया कि अक्ल और शहवत ये दो चीज़ें रखी हैं। मलाइका में शहवत नहीं अक्ल, हैवानात में अक्ल नहीं शहवत, इंसान दोनों। अब अगर किसी देखें मयार क्या चीज़ उसके अंदर बुलंद है, उसमें ख्वाहिशात बुलंद हैं, उसमें दुनिया की चाह बुलंद है, उसमें बुलंदी कब्ज़ा करना, लोगों से छीन लेना, लोगों से आगे बढ़ जाना, ये तमाम ख्वाहिशात हैं, हैवान है, हैवान है। लेकिन दरगुज़र करना, बुरी बातों को छोड़ देना, अपने आप को देख के आगे बढ़ जाना, अपने हदफ़ को देखना, अपने मकसद को देखना, फिर लोगों की ज़्यादा परवाह नहीं करना, मेरा रब क्या चाहता है, आप फरिश्तों से। आप देखिए मलाइका की यही तो सिफत है, चाहे लोग जो भी करते रहें मलाइका सिर्फ ये देखते हैं मेरा रब क्या चाहता है। अब देखिए मलिकुल मौत के सामने कोई लाख रोए कि मेरी रूह नहीं कब्ज़ करो, लेकिन मलिकुल मौत रोगों को नहीं देखता। अच्छा अतराफ़ में कितने लोग रो रहे हैं, मैं और आप ये ड्यूटी होती हूँ, हम कहते हैं कितना रो रहा है, कोई बात नहीं बेचारे को छोड़ दो, कहते हैं ना। लेकिन मलिकुल मौत नहीं, हुक्म में खुदावंद है, मेरी ये ड्यूटी है, मुझे अंजाम देना है, चाहे जितना भी रोए अतराफ़ वाले जितने भी रोए, नहीं मेरी ड्यूटी क्योंकि हुक्म में खुदावंद है। मलाइका सिर्फ हुक्म में खुदावंद, यानी अक्ल सिर्फ़ और सिर्फ अक्ल। अब इंसान पर गलबा किस चीज़ का है, वो उस चीज़ से अफजल हो जाएगा। और अगर वही चौपायों वाली सिफत आ गई, छीनना, जानवरों से बदतर हो जाएगा। तभी फरमाया अक्ल है क्या, नूर है, नूर वाज़े करता है, रोशन करता है चीज़ों को, हक को वाज़े करता है, हिदायत को वाज़े करता है, इंसानियत को वाज़े करता है। मरकज़ अक्ल क्या है, हदीस है, अक्ल दिल में एक नूर है, कहा अक्ल का मरकज़ दिल इंसानी है। ये नूर कहाँ होगा, इंसान के दिल में। अब किन चीज़ों से पता चले मैं साहिब अक्ल हूँ या नहीं, अब इमाम निशानी बता रहे हैं, हमारे आठवें इमाम, फरमाया पहली निशानी है गुस्से को घूंट घूंट कर पी जाता होगा। दूसरी निशानी इमाम फरमाते हैं दुश्मनों के साथ अफ़ो दरगुज़र का बर्ताव करता होगा, माफ़ कर देता होगा। तीसरी निशानी दोस्तों के साथ हुस्न सलूक, कैसे पता चले मैं साहिब अक्ल हूँ या नहीं, दोस्तों के साथ हुस्न सलूक करता होगा। सबसे पहली चीज़ क्या फरमा, गुस्से को घूंट घूंट करके पी जाता होगा। आप देखिए यही निशानी खुदा ने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 133-134 में बयान की है। क्या है, पहले खुदा जन्नत के औसाफ़ बयान करता है, उसके हासिल करने वालों की खसूसियात बयान करता है, कौन है जन्नत के औसाफ, फिर वो कौन है जो जन्नत को हासिल करेंगे, खुदा बयान फरमाता है वो जो गुस्से को पी जाते होंगे, अफ़ो दरगुज़र से काम लेते होंगे। तो गुस्से को पीना, देखिए तमाम बुराइयों की कुंजी गुस्सा है, वजह बड़े बड़े नुकसानात, खतरात का पेश खैमा, यही गुस्सा बनता है। तभी छठे इमाम हमारे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम किताब अल वाकाफ़ी में इरशाद फरमाते हैं गुस्सा तमाम बुराइयों की जड़ है। देखिए इंसान गलत बात कह दी किसी को, पीसेस पता चला अंदर कुछ गुस्सा मौजूद था, हमने किसी को हिट कर दिया, हमने किसी को बुरा जुमला कह दिया, किसी का नुकसान कर दिया, किसी को ज़ख्मी कर दिया, आप देखिए हर चीज़ के पीछे में ना गुस्सा होता है, गुस्सा है। तभी छठे इमाम इरशाद फरमाते हैं तमाम बुराइयों की जड़ में जो है ना गुस्सा होता है। अच्छा अब इसका नतीजा क्या है, पांचवें इमाम इरशाद फरमाते हैं जब इंसान में गुस्सा आता है ना
फिर वो मासियत की इंतहा तक पहुंच जाता है। यानी नॉर्मल इंसान मासियत के बारे में सोचता है, लेकिन जब गुस्से की हालत में होता है ना, फिर वो आखिरी हद भी क्रॉस करता है, मासियत की इंतहा तक पहुंच जाता है, यहाँ तक के जहन्नुम में दाखिल हो जाता है। यही चीज़ उसके जहन्नुम में जाने का सबब बन जाती है। क्यों? गुस्से के अंदर वो मासियत, अब देखिए, किसी का बुरा करना, किसी से हसद करना, किसी को तकलीफ पहुँचना, ये तमाम क्या है? मासियत ही तो है। ठीक, इमाम कहते हैं आखिरी हदूद को भी क्रॉस कर लेता है और नतीजे में जहन्नुमी हो जाता है। और यही चीज़ मिशन इब्लीस है। क्या है मिशन इब्लीस? अब देखिए, वो यही सोचता था ना, मुझे जन्नत से निकाला गया, यही इंसान सबब बना मेरे जन्नत से निकाले जाने का, अब मैं इसे जन्नत में नहीं जाने दूंगा। अच्छा, यहाँ पर एक बात और भी पता चलती है, ये जो ब्लेमिंग होती है ना, इंसान दूसरे को ब्लेम करना, इसकी वजह से, इसने किया, ये करता है, ये ब्लेमिंग करना ना इब्लीस की आदत है, इसकी वजह से ऐसा हुआ। और अपनी गलती से सीखना, अपनी गलती को ढूंढना, अपनी गलती को जानना, यही चीज़ बनी आदम को इंसान बनाती है। तभी अमीरुल मोमिनीन इरशाद फरमाते हैं कि इब्लीस कैसे अटैक करता है इंसान पर। फरमाया, गुस्से से बचो, क्योंकि शैतान के लश्करों में से एक लश्कर है। नहजुल बलागा में मौला इरशाद फरमाते हैं, क्या है, छोटी चीज़ नहीं है इब्लीस। जब लश्कर के साथ किसी इंसान पे अटैक करता है ना, वो गुस्से की हालत है। यानी आप समझ लें कि इब्लीस ने ना 1-to-1 उस पर अटैक नहीं किया, पूरे लश्कर के साथ उस बंदे पे अटैक किया है। अब सोचिए, अगर ऐसे वक्त में कोई इंसान एकदम गुस्सा तर्क कर दे, इसका मतलब है पूरे इब्लीसी लश्कर को उसने शिकस्त दे दी है। पूरे इब्लीसी लश्कर, सोचिए कैसे बचें इस गुस्से से। अच्छा, यहाँ पर मैंने मुख्तलिफ किताबों से इसके नुकात जमा किए। सबसे पहले, गुस्से की बुराइयाँ, उसके खतरात को याद करें। नंबर 2, उन अस्बाब और वजूहात से दूर रहे जिसके सबब गुस्सा आ रहा हो। यानी बात चीज़ होती है ना कि इस वजह से मुझे गुस्सा आता है, उन चीज़ों से दूर रहे कि जिसकी वजह से उसका गुस्सा बढ़ता है। नंबर चीज़, नॉर्मल डाइट लें, अपनी डाइट को ठीक करें। अच्छा, ये जो जंक फूड्स होते हैं ना, ये इंसान के गुस्से का एक सबब बनते हैं। ये जो बहुत ज़्यादा ऑयली खाना, बहुत ज़्यादा जंक फूड्स खाना, ये भी इंसान में गुस्से को बढ़ाते हैं। चौथी चीज़, कहा लाजमी ज़िंदगी में आदत बनाए हल्की फुल्की वर्जिश करना। कहा यह हल्की फुल्की वर्जिश करना ना इंसान को नॉर्मल रखता है। अच्छा, फ़र्श पर लेट जाना, फ़र्श पर लेट के आज़ा को ढीला छोड़ देना, फ़ौरन से पानी पी लेना, मिट्टी से खेलना, ये तमाम चीज़ें जो है ना, माहिर नफ्सियात कहते हैं इंसान के गुस्से को कम कर रहा होता है। अच्छा, पाँचवीं चीज़ फरमाया, अहम, सबसे अहम, जो इल्म नफ्सियात के माहिरीन कहते हैं सबसे अहम चीज़ जो गुस्से को दूर करती है, वो है पॉजिटिव थिंकिंग। और कुरान सूरह हुजरात में बाज़ज़न इस्मुन, आपको सबसे पहला काम अपनी थॉट्स पे करना है। तो माहिर नफ्सियात कहते हैं पॉजिटिव थॉट्स, पॉजिटिव सोच, क्योंकि जब हम पॉजिटिव सोचेंगे ना तो अमल भी पॉजिटिव करेंगे, जब नेगेटिव सोचेंगे ना तो अमल भी हमारा नेगेटिव होगा। अच्छा, आप किसी के मुतालिक भी मैं नेगेटिव सोच रही हूँ, मेरी पर भी असर डाल रहा है, मेरे एटीट्यूड, मेरे तरीक़ेकार, हर चीज़ पर वो असर डाल रहा है। तो जब मैं पॉजिटिव सोचूंगी ना तो मैं पॉजिटिव रिएक्शन करूंगी। तो माहिर नफ्सियात कहते हैं सबसे अहम चीज़ ये है कि आप अपनी सोच को पॉजिटिव रखें। अच्छा, किस तरह रखें? कोई टेक्निक, टिप का इसका बेहतरीन ज़रिया उल्मा कहते हैं ज़िक्र इलाही है। क्यों? अगर ये सिफ़त इंसान में आ गई ना, ज़िक्र इलाही की, पॉजिटिव थॉट की, इंसान को ये सिफ़त साहिब अज़ाब नहीं होने देती है। छठे इमाम फरमाते हैं, परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है, ऐ आदम की औलाद, तुम गुस्से के वक्त मुझे याद करो ताकि मैं गैज़ो गज़ब के वक्त तुम्हें याद रखूं।
और बर्बाद होने वालों के साथ तुम्हें बर्बाद ना करूँ। यानी तुम अगर गुस्से के वक्त मुझे याद रखोगे ना, तो मैं अज़ाब इलाही भी अगर आने वाला वक्त होगा तो मैं उन लोगों को उस अज़ाब से बचा लूँगा जो गुस्से के वक्त मुझे याद रखते हैं।